सभी। हैप्पी दशहरा। सुपर किचन ऑफ अभी में आप सबका स्वागत है। आज हम घर पे तैयार करने जा रहे हैं मसाला चाय, जो झटपट से घर पे ही तैयार हो जाती है। आइए चलो बनाते हैं। देखिए मसाला चाय में हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। ये हमने लौंग लिया है, काली मिर्ची, हरी इलायची, दालचीनी पाउडर। आपके पास अगर साबुत दालचीनी है तो आप उसको भी डाल सकते हैं। ये 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, चीनी, 2 कप हम चाय तैयार करने वाले हैं तो हमने 1 कप पानी और 1 कप दूध लिया है। इतने हम मसाला तैयार करते हैं तो पानी को गर्म कर लेते हैं। गैस ऑन कर लेते हैं। बस गैस क्या था उसे हम डाल देंगे। हम 2 कप चाय तैयार कर रहे हैं तो 2 टेबल स्पून हम चाय पत्ती ऐड करेंगे। आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जितना आप चाय डालना चाहें। अब इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। हमने 3 से 4 लौंग लिया है, 4 काली मिर्ची और 2 छोटी इलायची। इन सबको हम डाल के, अदरक का 1 टुकड़ा लिया, इन सबको डाल के हम अच्छे से कूट लेते हैं। देखिए मसाला अच्छे से कूट कर तैयार है। अब इसे हम हमारे पास दालचीनी पिसा हुआ है तो हमें 1 पिंच दालचीनी इसमें ऐड करेंगे। आपके पास अगर दालचीनी में पिसा हुआ नहीं है तो आप मसाले के साथ ही उसे कूट सकते हैं। मैंने 2 कप चाय तैयार की है तो मैं इसमें 2 चम्मच चीनी डालूंगी। मैंने 2 चम्मच चीनी डाल दिया है। आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, ज़्यादा कम मीठा। जैसे आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा चम्मच चीनी डाल सकते हैं। यहाँ मैं कम मीठा लूँगी तो मैं 2 चम्मच ही चीनी डालूँगी। देखो चाय में खौल आ चुका है। गैस के फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। इसे हमें अच्छे से उबालना है। चाय में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब इसमें हम दूध डाल देंगे। हमने 1 कप दूध लिया है। आप अपने स्वाद अनुसार इसमें दूध डाल सकते हैं, जैसा आप चाहें, कम या ज़्यादा। अब इसे हम मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह 5-6 मिनट तक उबालेंगे। देखो हमारी चाय में अच्छे से उबाल आने लगा है। अभी इसे हमें 2 से 3 मिनट तक और उबालना है। फ्रेंड, जैसे आपको मौसम चेंज हो रहा है, खांसी जुकाम वगैरह हो जाता है तो इस चाय से बहुत आराम मिलेगा। एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। ये घर पे बहुत आसानी से बन जाती है। ये हमारे सब किचन में ही होता है सामान, मसाला चाय का। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चाय देखिए अच्छे से बॉईल हो चुकी है। इसे हम छान लेते हैं। गैस ऑफ कर देते हैं। चाय छान लेते हैं। चाय को मैंने एक बड़े मग में छाना है। देखिए चाय छनकर तैयार है। फ्रेंड देखिए हमारी मसाला चाय बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसे सुबह नाश्ते में ले सकते हैं और शाम को भी ले सकते हैं। और मसाला चाय घर में बनाना बहुत आसान है, जैसे कि आपको मैंने बता दिया था। आप इसे बनाइए और पिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मसाला चाय कैसी लगी। और आप बताइए मुझे नेक्स्ट रेसिपी में मैं आपके लिए क्या बनाऊं। मुझे बहुत अच्छा लगेगा, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। और मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा कि मेरी मसाला चाय कैसी बनी। अगर आपको मेरी मसाला चाय पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ फ्रेंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।